दोस्तों, आज का दिन ऐसा लगा जैसे शादी का मंडप सजा हो और दूल्हा गायब। हमारी मशीन तो चालू करने को तैयार थी, लेकिन इंटेंस सूखने का नाम ही नहीं ले रही थी। गीली ईंट को शिफ्ट करना मतलब है पानी में नाव चलाना। नतीजा टाइटैनिक। ऊपर से प्लेट का भी बवाल। दूसरी प्लेट तो ठीक है, लेकिन बाकी प्लेटें ऐसी लग रही हैं जैसे कोई भूकंप झेल कर आई हो। अब दूसरे प्लेट मशीन चलाने का मतलब है दाल बिना तड़के खाना बेकार ही होगा। तो हमने सोचा क्यों न आज मशीन को छुट्टी पर भेज दिया जाए और खुद आराम फरमाया जाए। वैसे भी लोडर के बकेट का काम ऐसा अधूरा पड़ा था जैसे आधा सैंडविच छोड़ दिया हो। चलो आज उसे निपटा लेते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा मजेदार अनुभव। अगर आपको हंसी आई हो तो कमेंट में बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले ब्लॉग में।